बारिशों की लपेट में चित्राल में खोद के मुकाम पर निमोनिया ने 8 बच्चों की जान ले ली। सवात में गुज़श्ता 2 रोज से मेंगोरा शहर समेत शहरी इलाकों में बारिश, जबकि पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है। मुसलसल बारिशों और बर्फबारी की वजह से सवात में सर्दी की शिद्दत में बेहद इजाफा हुआ है और शहरियों ने एक बार फिर गर्म कपड़े निकाल लिए हैं। मार्च के महीने में होने वाली बर्फबारी और बारिशों से जहां सर्दी में इजाफा हुआ है, वहीं दरिया स्वात के पानी का बहाव भी बढ़ गया है। कालाम में अब तक 2 फुट, जबकि महोडन और गबराल में 3 फुट से ज्यादा बर्फ पड़ चुकी है। बहुत सर्दी है, लोगों ने गर्म मलबूसात पहने हैं और आजकल यहाँ पे बहुत ठंड लग रहा है। स्वात के तमाम पहाड़ों ने बर्फ की सफेद चादर उड़ ली है, जिससे स्वात की खूबसूरती में मजीद इजाफा हो गया है। रोज बारिश बढ़ रही है, बलाई इलाकों में बर्फ पड़ गई है, सयाहों की आमद में इजाफा हो गया है। बहुत खुश है और बड़ी मस्ती से घूम रहे हैं। मार्च के महीने में होने वाली बर्फबारी से जहाँ सयाह खुश नजर आ रहे हैं, वहीं मुकामी लोग भी इस मौसम से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। मार्च में होने वाली बर्फबारी और बारिश को मुकामी शहरी सयाहत और ज़राअत के लिए मुफीद समझते हैं। अब्दुल्ला खान, कैपिटल टीवी, कांजू, स्वात।